भाई ओपन करना। सबवूफर है, काफ़ी अच्छा है। तो ये वो स्पीकर है जो ये MTX का भी था, बट ये ज़्यादा स्लिम है। दोनों को लगा के चेक करेंगे। और ये 1200 इसका पीक आ रहा है और ये 1300 में, बट इसको MTX ऑडियो इतना स्लिम है ना। निकालो। बहुत ही स्लिम। दिस इज द MTX ऑडियो। गुड आफ्टरनून। हाँ, स्टार्ट करा। तो सर एक ये वूफर में आपके पास 3000 से लगा के 1 लाख तक आपने बोला है, 1,80,000 तक मिल जाएगा, अवेलेबल है। सबसे एक्सपेंसिव वूफर इसी ब्रांड का है, ब्लैक हैमर करके आएगा, MTX का। ओके, वूफर को सपोर्ट करता है। कोई भी एक्सेसरी आप सामान भी रखते हो तो उससे। ये जो एम्प लगा रहे हैं 4 चैनल, ये 1000 वॉट मैक्स 4 चैनल। ये क्या कनेक्शन बैटरी से जाता है इससे? बैटरी से हम कनेक्शन इधर पूरा नहीं लगा तो इधर पूरा कवर हो जाएगा। इधर पूरा टैग सिस्टम आएगा। पाइप कहाँ लगाएंगे? उधर सेम नहीं लगा कर देंगे। तो उसको बोलो पाइप लगाना है, सामने लगा डाल रहा हूँ। प्लस है माइनस है तो रिमोट ऑफ करने के लिए वहाँ से कनेक्शन रिमूव करना निकलना। नहीं तो 2 ऑप्शन रहता है इसमें, फेडर रहता है ना, बैलेंसिंग है। बैक कर दो तो ऊपर ही आएगा, फ्रंट कर दो तो सिर्फ स्पीकर से आएगा, ऊपर कट ऑफ होएगा। सेंटर रखे तो इक्वल आता है।
चेक किया बट हमें नहीं अच्छा लगा। वो वेलक्रो लगा के इसके ऊपर पीछे नहीं करना, इसको रिमूवेबल है, फिक्स नहीं करना। और ड्राइविंग में भी उतना आपको दिक्कत नहीं देता है। बेल्ट कुछ मिलेगा बाजार में?